छींकना सीखें एल्मो, राया और तारा के साथ। राया और एल्मो अच्छे दोस्त हैं जो सीखना और खेलना पसंद करते हैं। राया और एल्मो के कुछ दोस्त कोरोना वायरस से बीमार हो गए हैं। कोरोना वायरस से आपको बुखार, खांसी और बदन दर्द हो सकता है। हम चाहते हैं कि हमारे सभी दोस्त स्वस्थ रहें, इसलिए हम सबको एक साथ कीटाणुओं से लड़ना है। राया, कीटाणु क्या होते हैं? कीटाणु छोटे छोटे जीव होते हैं जो हमें बीमार कर सकते हैं। कोरोना वायरस की बीमारी भी कीटाणुओं के कारण होती है। अगर हम कोरोना वायरस को अपने शरीर में जाने से रोक लें, तो हम बीमार नहीं पड़ेंगे। कीटाणु कैसे दिखते हैं? कीटाणु बहुत छोटे होते हैं एल्मो, इतने छोटे कि हम उन्हें अपनी आंखों से नहीं देख सकते। राया और एल्मो ने अपनी दोस्त तारा को देखा। आज बहुत हवा चल रही है और बहुत धूल भी उड़ रही है। धूल से तारा को छींक आ जाती है। अच्छू! तारा ने अपनी मुड़ी हुई कोहनी से अपने मुंह और नाक को छींकते वक्त ढक लिया। वाह तारा, अपनी छींक को तुमने बहुत अच्छे से अपनी कोहनी से ढका। धन्यवाद। एल्मो को अपनी छींक को ढकने की जरूरत क्यों है? छोटे छोटे कोरोना वायरस कीटाणु हमारे शरीर के अंदर हो सकते हैं। जब हम खांसते या छींकते हैं, तो ये कीटाणु दूसरों में फैल सकते हैं, और अगर वे दूसरों में फैल जाएं, तो एल्मो के दोस्त बीमार हो सकते हैं। बिल्कुल सही। इसलिए जब हम खांसते या छींकते हैं, तो हम अपनी नाक और मुंह को ढक लेते हैं, ऐसे। तारा ने अपनी मुड़ी हुई कोहनी से अपने मुंह और नाक को ढक कर दिखाया। छींकने या खांसी करने से पहले हमें अपने दोस्तों से थोड़ा दूर भी होना चाहिए, या फिर अपना मुंह उनसे दूर मोड़ लेना चाहिए। इससे कीटाणुओं का फैलाव रुकेगा और हमारे दोस्त बीमार होने से बचेंगे।